बारिश शुरू हो गई। आज मौसम माशाल्लाह सोहना जी, बारिश वारिश लगी है जी। शुक्र अल्लाह पाक। जी आप बाकी आज धुंध भी पई है, बैक साइड तुसा की नेरा नजर ना होती। मौसम ठंडा है। चौकस करता बोले वाह जी वाह, करता उस्ताद जी। नजर चना सी सारे ना बिजी काम इन्ना जनाब। कचहरी चौक च रौनक लगी होनी ना, तो अज कोई बुजुर्ग आए जी बिल्कुल ना आज को नहीं आया, बारिश है नाले मौसम है ठंडा। अंदार ने जनाब मौसम की एंजॉय करी रही जी। और मंगला डैम ने फ्रेश मच्छी चलन लगी सी जी हाँ जी हाँ बड़ा माहौल सेट हो गया। खलते इंतजार करी थी फाइनली रोड जनाब क्लियर होने लगी है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि बारिश लथी है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, जी चैनल देश प्रदेश पर मैं सारे वाल जी घर या बाहर तो मान सो आज नी वीडियो सर तुसा की थंबनेल टाइटल और इंट्रो तक किता पता लगी गया भी असी। तो बाकी जनाब इस टाइम मौजूद है जी अपने जनाब घर छत्ता पर। तो बैक साइड तुसा जनाब मौसम भी अज बहुत ही प्यारा नज़र अच्छी रहा। अल्हम्दुलिल्लाह बारिश ना सर्दी च आगाज़ हो चुका है। पहले जी माशाल्लाह तुसा साने टल्ला ग्राना व्यू करो जी। तो बारिश जी जनाब रात नहीं स्टार्ट है जी, कोई सरगी टाइम स्टार्ट हुई सी। तो वक्ती तो जरा हल्की हल्की बारिश है। चलो जी अल्लाह ताला ने दरवाजे पर आसमीद है वै कि बारिश तेज़ भी होसी। सर्दियों च बारिश नहीं सख्त ज़रूरत भी है वै। बाकी एक बार इस साइड व्यू चेक करो जी, काफ़ी दूर जनाब नज़र नहीं छन लगे आ, बारिश लगी है उस साइड चकसवारी साइड। जनाब इस टाइम टल्ला जनाब कचहरी चौक चा तो इंशाल्लाह इस्लामगढ़ बाज़ार भी जुलसा। तो बाकी जनाब नज़र मारो कि जनाब बारिश स्टार्ट हो गई है जी। तो असा नाल मौजूद हैं जी सर नुमान भट्टी। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? तो जनाब बारिश स्टार्ट हुई है तो क्या गल है इतना जनाब कचहरी चौक च रौनक लगी होनी ना, तो अज कोई बुजुर्ग आए जी बिल्कुल ना आज को नहीं आया, बारिश है नाले मौसम है ठंडा। मौसम ठंडा हुआ आज इसकी वजह से को नहीं आया। तो तुसा भी बेले हो जड़ा बिजली बंद हुई है? बिजली बंद हुई है, हाँ घंटा को गया बिजली बंद है। बारिश नहीं है पीता को नहीं आया बुजुर्ग। ठीक हो गया जनाब, बड़ी मेहरबानी सर। लो जी सर फाइनल जनाब इस्लामगढ़ बाज़ार चाहे गए जी। तो बाकी रोड ना व्यू चेक करो जी। तो इस साइड सारे गोल चौक तो बारिश लगी है, तो रोड तुसा की गिल्ली भी नज़र नहीं होती। तो बाकी एक दो मिकी भी कम है नाल तुसा शेयर करने तो जुलने भलाई मोड़ साइड। बाकी माशाल्लाह जी जी सर दुकानदार ने जनाब मौसम की एंजॉय करी रही जी। आज मौसम है भी ठंडा जी। तो बाकी तुम नज़र मारो जनाब जर्सियाँ वगैरह जनाब उधर जनाब चादर वगैरह प्लेटिंग जी सही। लो जी सर फ्लाई मोड साइड व्यू चेक करो जी माशाल्लाह रोड ना। तो बाकी जनाब आई है जी इस्लामगढ़ तो मीरपुर जी नज़र मारो जनाब। बाकी अज धुंध भी पई है, बैक साइड तुसा कि नेरा नज़र ना होती। धुंध सही पई है, नाल ही बारिश भी लगी है, लेकिन बारिश जो सही हुआ जी तेज़ नहीं हुई। तक जनाब पैसे कढ़ाए तो लेकिन है कि जनाब अज इस कोई इंटरनेट का पैकेज भी खत्म सी। तो वीडियो तां ही अपलोड हो सी जनाब जो इंटरनेट अज पैकेज इतने लवाने आ। तो फिर इंशाल्लाह तुसां की जनाब इस्लामगढ़ बाज़ार ना मजीद व्यू कराने हैं जी। सलाम सर, क्या हाल है? खैरियत है ना? और सुनाओ जनाब आज सर्दी वाला है? हाँ जी मौसम भी ठंडा होया है जी। तो जनाब असा ना कोई पैकेज लाओ सर। ओके ओके लो जी सर फाइनली जनाब पैकेज भी लगी गया। तो हूँ जनाब नज़र रखना से सर फ्लाई मोड इस टाइम खलते हैं जी। तो बाकी नज़र मारो माशाल्लाह पारली साइड सर मंगला डैम ने फ्रेश मच्छी उसने ठिया लगे है वै। इसने उस साइड तक जाए उधर भी जनाब मछली नाई जना ठिया लगे है वै। तो मजीद जनाब आज सर्दी है। तो बाकी नज़र मारो मूँगफली जनाब चने वगैरह। बुजुर्गों क्या हाल है? खैरियत है ना? काम काज ठीक है? आज सर्दी भी है। बारिश शुरू हो गई। हाँ बिल्कुल बिल्कुल ये गल है जी। अल्हम्दुलिल्लाह बारिश
स्टार्ट हुई है जी। ओके बुजुर्गो अस्सलाम वालेकुम। लो जी सारे सामने जनाब नज़र मारो तो तुसां की लोकेशन पता लगी जाए ताकि जनाब इस छापै जुलसान जी असां ऐदरी मोबाइल हैंड रिपेयरिंग सेंटर तो बाकी जनाब असां ने बहुत ही प्यारे दोस्त भाई जनाब दानियाल मलक। अस्सलाम वालेकुम सारे, वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है, खैरियत है जनाब? ठीक ठाक सा सब। तो मौसम आज ठंडा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, बारिश स्टार्ट हुई है जी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो खांसी जी था चलन लगी सी जी हाँ, जी हाँ। बारिश हुई है तो बड़ा माहौल सेट हो गया वा। ठीक हो गया था। बाकी जनाब मोबाइल तुसां कोल आंदा जनाब इस ना दा एक जड़ा ना इस ना जड़ा जनाब बैग जेह्ड़े कैमरे न ठीक है। इन्हां लेंस वगैरह लगना मैं ठीक है। ते बाकी भी तुसें दस्सने हैं इंशाल्लाह। मोबाइल ने सारे जड़ा ना कोई वाल कम सी जिसने जड़ा ना जनाब क्या क्या ओरिजिनल शैव है क्या क्या जनाब कोई सी चेंजिंग हुई है ये जनाब और सारा डिटेल नाल इंशाल्लाह चेक करसन जी ते एक दो दिनों च फाइनल करी देसन जी। हाँ जी बिल्कुल इंशाल्लाह कल इंशाल्लाह तुसें फुल रिपोर्ट देसां इसने अंदर क्या क्या चीज चेंज है तो क्या क्या चीज जेन्युइन है। सही फिर इंशाल्लाह फुल ट्रेनिंग ना देसां जेड़ा कस्टमर असां कोल आवे ना तुसीं सही तसल्ली ना करी के उसमें मर्जी ना कम करी जा फिर बंदे की ध्यान इंशाल्लाह पर क्या थोड़ा टाइम देना पैना है। ठीक हो गया जनाब। ठीक है अस्सलाम वालेकुम सर, मिकी फोन दियो इजाजत जुलना जनाब जज़ाक ते फिर इंशाल्लाह कल परसों मुलाकात होनी। ओ बाकी वापस आए गए जी इस्लामगढ़ बाजार वाली साइड सामने जनाब तुसां की पाकिज़ा रिफ्रेशमेंट भी नजर छना सी तो जुल्लियां तकनियां जनाब उत्थे कोई अज बिजी है कि नॉर्मल ही कम है उन्होंने। लो जी सर आई गए तो बाकी जनाब इन्हों को लगे है सर फ्रूट चाट समोसा बाकी गजरेला वो साइड सर चना चाट बाकी माशाल्लाह जी नज़र मारो सर रश इन्हों को अज जरा काफ़ी लगे है जी नज़र चना सर जरा बिजी बिजी काम है इन्होंने जनाब। बाजार अज मौसम भी ठंडा हुआ है बारिश भी जनाब झड़ी लगी है लेकिन जरा पब्लिक काफ़ी जनाब नज़र रखन लगी है। तो ये साइड सर असा ने बहुत ही प्यारे भाई जनाब अजीम भाई इन्होंने जनाब नाश्ते ना थे जनाब रेडी है जी। अजीम भाई सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब आज मौसम भी ठंडा है तो जरा काम काज कैसा है? हमारे ना मौसम ठंडा है अल्लाह चौकस करता हूं बोले वाह जी चौकस वाह। करता हूं उस्ताद जी एक ऐसे मुर्गा से मैं ना एक बार लंबे लाई और आज पूरे तो बाकी भी जनाब डिशा चेक कराओ जी एक बारी। भाईजान टाइम ओवर हो गया डिशा खत्म हो गई। अच्छा टाइम ओवर हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह ए मुर्गा है ए पाले गोश्त है ए गरम गरम ना रोटियां जी क्या बात है शेक वाह जी वाह, वाह जी वाह। कितना करना जी 10 ओके जी अजीम भाई सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम मेहरबानी जनाब। अजय बाकी जनाब एक बार नज़र मारो तो सामने जो जनाब जरा विकी पिज़्ज़ा पॉइंट है इतना जनाब नहीं पता कि 2 हफ्ते पहले जरा ना बिजली ना कोई सारा शार्ट सर्किट होया सी तो उसने अग लगी गई सी उस टाइम मैं जनाब इतना ना कुरेटा इलाके च था लेकिन जनाब एक बार नज़र मारो ये मामला होने तो पहला जरा ना इतों व्यू कैसा प्यारा होना सी लेकिन हूँ तुसें पता कि जनाब वो है जहा माहौल नहीं है जी। नज़र मारो जनाब उस साइड ट्राली आई है तो रोड कोई ब्लॉक हो गई है सामने उधर गड्डियाँ खलती हैं इंतज़ार करी दी फाइनली रोड जनाब क्लीयर होने लगी है। बाकी माशाल्लाह जी निचली साइड तक होके मोटर बाइक रश पे है तो उस साइड सर दुबई सिल्क सेंटर है तो उस साइड तक कोई सारे बाबर भाई जनाब आए ही रहना मज़ीद जनाब इस साइड सर निचली साइड नज़र मारो मरूदा नहीं रेड़ी है तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज बारिश लथी है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तुम्हें पता कि सर्दी ना जड़ा मौसम स्टार्ट होया सी उसला कोई बारिश लथी सी तो जिस दिन नहीं सर्दी है खुश्क सर्दी बारिश नहीं लथी। बाकी नाल नाल फोन व्यू चेक करने जाओ तो वीडियो पसंद आई है लाइक कमेंट लाजमी करें। लो जी एक बार तो व्यू चेक करो तो जी पेशनी अजान है उसमें आवाज़ संगेशनी हो सी तो लिहाजा हूँ जनाब घर वाली साइड जुलने
इतों किन्नी आती जनाब ढलेरो डैब पकौड़े तो मौसम अज ठंडा तुसें पता। सलामकुम। हाँ जी क्या हाल है, ठीक हो ना? आज मौसम माशाल्लाह सोहना जी, बारिश शारिश लगी है जी। शुक्र अल्लाह पाक। जी हाँ, तो बाकी आज कम काज ठीक है सोना जी हाँ। वैसे भी नॉर्मल दिनों च माशाल्लाह काम ठीक होना जी। तो हूँ भी जरा ना उस साइड लेडीज़ कोई जरा ना कस्टमर सन, तो मैं चलो पहला जरा ना बजुर्गों का सलाम दुआ करके ना जी, तो फिर इंशाल्लाह पकौड़े किन्ने तो निकलने हैं जनाब घर वाली साइड। ठीक है, सलाम अलैकुम सर। ठीक है। ओके अल्लाह हाफिज़। बाकी माशाल्लाह जी तो जनाब मौसम सर्द होवे तो जनाब ये पकौड़े तो ये चिप्स जनाब ये तो तुसें पता सर जरा ना ऐसरा मौसम होवे तो ये जनाब लाजम ने खाना जनाब, ताई जनाब वैदर इंजॉय होना वा जी। हो जी लाला आज काम काज ठीक है? बाकी जनाब एक बार नज़र मारो टल्ला रोड अज बिजी नहीं है क्योंकि मौसम ठंडा हुआ तो जनाब लेडीज़ जड़े ना वो आज शॉपिंग करने वास्ते बहुत घट ही नज़र मिगी आए। रक्शे भी खलते हैं जनाब, जिस दिन मौसम साफ होना उस दिन ये रोड ज़्यादा बिजी होनी है। लो जी सारे घर आए हैं जनाब, खाने के लिए जरा कोई देरी सी तो लेकिन बाजार माशाल्लाह गजरेला बनाया हुआ। मौसम ठंडा सी तो मिगी भी सर्दी लगी सी तो तुसें अज बाजारा भी विजिट कराया हुआ। तो मैं पहला गजरेला खाने तो फिर जनाब खाना खाता। माशाल्लाह जी नज़र मारो अली जरा ना इस साइड खेडन लगे हुआ तो मौसम ठंडा हुआ तो ये लेकिन जरा घर ये भी नहीं आराम करना लगे आ। तो एक बार नज़र मारो माशाल्लाह चढ़ सही जनाब, काले शाह जरा बदल बनते न तो बारिश हुआ जी तेज़ फिल वक्त नहीं हुई। टाइम तकरीबन 3 हो गया वै तो वापस मैं घर आ ही चुका वहाँ, खाना वगैरह खाई तो जनाब नमाज पढ़ी तो बेला हो चुका वहाँ। हाँ अली सुना सर्दी वाला है, मौसम ठंडा हुआ है और खैर मेरा ठीक ठाक। लो जी सर आज तुसा की इस्लामगढ़ बाजार ना मुकम्मल जनाब विजिट कराया हुआ है। बारिश के दौरान कितना क्रश होना सन इस्लामगढ़ बाजार तो अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट एक बार फिर मैं असा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का लख लख शुक्र है कि बारिश लथी है जी। सर्दी जनाब से पता कि ऐसी लेकिन खुश्क सर्दी सी, उसकी वजह तो छोटे क्या बड़े क्या सारे जरा ना बीमार होने लगे सन, काफ़ी बंदे जरा ना बीमार होए सन। मैं आपे भी एक बार जरा ना जनाब जरा ना कोई थोड़ा बहुत जरा ना होया है तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हूँ जरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो बाकी जनाब इस टाइम इस तक नहीं सो कि बैक साइड जरा माड़ा जरा व्यू कैसा है जी, वैदर कैसा है तो लेकिन जनाब जरा वैदर नहीं पेशन गोई है उसने मुताबिक जनाब अज राती भी बारिश ले सी तो हूँ जनाब कोई फुहार जी लेन लगी है तो हूँ दिओ असा की इजाज़त अल्लाह सोने ने वाला है।